हाय गाइस, सबका स्वागत है द न्यूट्रिकल चैनल पे। आज हम करने वाले हैं कंप्लीट ऑडियो टेस्ट हमारे सैमसंग गैलेक्सी M20 का। अगर आपको इस डिवाइस की अनबॉक्सिंग देखनी है या फिर बाकी की टेस्टिंग देखनी है, जैसे कि इसका गेमिंग रिव्यू जिसमें हमने पबजी खेली थी या फिर इसका डिस्प्ले टेस्ट, तो वो सारे टेस्ट के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और अगर आपको किसी भी डिवाइस का ऑडियो टेस्ट देखना है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अब आज इस वीडियो में हम इस डिवाइस को पूरी तरह टेस्ट करेंगे कि इसकी ऑडियो की क्वालिटी हमें क्या मिलती है। मतलब कि हम इसको ईयरफोन्स के साथ देखेंगे कैसी आवाज मिलती है, हेडफोन्स में आपको कैसी आवाज मिलती है, ब्लूटूथ के साथ मतलब ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इसकी कैसी है, साथ ही ब्लूटूथ ईयरफोन्स में आवाज कैसी आती है और उसके साथ ब्लूटूथ स्पीकर्स में आपको कैसी आवाज मिलती है। पूरी तरह इसके हम ऑडियो क्वालिटी को टेस्ट करने वाले हैं। तो आइए जल्दी से हम अपने वीडियो को शुरू करें। अब हम डिवाइस का मीटर में देखते हैं कि रीडिंग कितनी आती है इसके स्पीकर की। आप देख सकते हैं इसकी रीडिंग हमारी 105 तक तो आराम से जा रही है बिना किसी प्रॉब्लम के। मतलब कि आपको इसके स्पीकर पे काफी लाउड साउंड मिलेगी और वो भी बिल्कुल क्लियर। अब हम देख लेते हैं कि कॉलिंग करते समय आपको इसके ईयरपीस पे कितनी लाउड साउंड मिलती है, मतलब मार्केट में आप इसको यूज कर पाएंगे या नहीं। आप देख सकते हैं कि इसकी रीडिंग हमारी 72 तक आराम से जा रही है, जिसका मतलब ये है कि अगर आप इस डिवाइस से कॉलिंग करते समय शोर में भी बात करते हैं मार्केट में खड़े होके, तो भी आप आराम से क्लियरली बात कर पाएंगे। अब जैसे कि इस डिवाइस के साथ हमें ईयरफोन्स नहीं मिलते हैं, जो कि वैसे तो मिलने चाहिए, जरूरी पार्ट होता है हमारी एसेसरीज का। तो अब मैं इसके साथ टेस्ट करने वाली हूँ मेरे AKG के ईयरफोन्स और देखते हैं हमें कैसी साउंड मिलती है। सबसे पहले हम सुनेंगे 50% वॉल्यूम पे। वॉल्यूम पे हमारी जो आवाज आ रही है वो काफी ठीक आ रही है, लेकिन बाहर का शोर आपको इसमें सुनने को जरूर मिलेगा। तो अब मैं इसको बढ़ा देती हूँ 75% पे। 75% पे भी इसकी आवाज जो है वो तेज हो गई है और अब आपको बाहर का जो शोर है वो बिल्कुल सुनाई नहीं देगा। 75% पे अगर आप ईयरफोन्स के साथ सुनते हैं तो आपको काफी बढ़िया म्यूजिक मिलेगा और काफी देर तक आप इसको सुन सकते हैं। अब मैं इसको 100% पे करके देखती हूँ। 100% पे हमारी जो लाउडनेस है, मतलब आवाज जो है वो बहुत ही लाउड आ रही है और बहुत ही तेज आ रही है। म्यूजिक जरा भी फट नहीं रहा, बिल्कुल भी कहीं क्रैक नहीं हो रहा और एकदम क्लियर साउंड मिलेगी आपको, काफी लाउड साउंड मिलेगी। अब हम इसमें नेक्स्ट चीज को ट्राई करते हैं। अब हम इसमें ट्राई करेंगे मेरे ब्लूटूथ ईयरफोन्स और उसके साथ फिर हम देखेंगे कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी कैसी है। मैंने इन्हें कनेक्ट करा हुआ है ऑलरेडी, तो अब मैं इसको स्टार्ट करती हूँ 50% वॉल्यूम से। पे हमें आवाज ठीक मिल रही है, तेज नहीं कहूंगी मैं इसको ज्यादा, और इतनी आवाज में आपको बाहर का जो शोर है वो भी सुनने को मिलेगा। अब मैं इसको 75% कर देती हूँ। 75% पे भी हमारी आवाज तेज तो हुई, लेकिन इतनी ज्यादा तेज नहीं हुई और इसके अंदर भी आपको थोड़ा शोर सुनने को मिलेगा। अब मैं इसको थोड़ा और बढ़ा देती हूँ, 100% पे कर देती हूँ। 100% पे हमारी जो आवाज है वो बहुत ही तेज हो गई है और बिल्कुल भी आपको बाहर का शोर सुनाई नहीं देगा। आप इसमें म्यूजिक को बहुत ही अच्छे से एंजॉय करेंगे और अगर मतलब बाहर शोर हो तो भी सुनाई नहीं देगा और बिल्कुल भी आपकी जो आवाज है वो कहीं पे भी फटेगी नहीं, बिल्कुल क्लियर और लाउड म्यूजिक सुनाई देगा। अब मैं काम करती हूँ, इस फोन को दूसरे रूम में रखकर आती हूँ और फिर देखती हूँ कि हमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी कैसी मिलती है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हमें इसके अंदर बहुत ही बढ़िया मिल रही है।
मैंने जैसे इसको दूसरे रूम में रखा और सीधा मैं आ गई अपने रूम में और बिल्कुल भी कहीं आवाज़ नहीं क्रैक करी और बिल्कुल कनेक्टेड है, एकदम क्लियर साउंड आ रही है, एकदम मज़े से साउंड आ रही है। मतलब ब्लूटूथ कनेक्टिविटी अगर हम सैमसंग गैलेक्सी M20 की बात करें तो वो बहुत ही बढ़िया है। अब मैं डिवाइस को लेकर आती हूँ। अब हम टेस्ट करेंगे इसको वायर हेडफोन्स के साथ। ये मेरे स्कल कैंडी की हेडफोन्स हैं, इसके साथ लगाते हैं इसको। सबसे पहले 50% वॉल्यूम सुनना शुरू करेंगे। आवाज कम आ रही है, ज्यादा तेज नहीं आ रही है। अब बढ़ा देते हैं। 75% पे हम सुन रहे हैं और 75% पे भी जो आवाज है वो बहुत ज्यादा तेज नहीं आ रही, मतलब बाहर का शोर आपको सुनाई देगा इसके अंदर। ओके ओके कह सकते हैं इसको। अब मैं थोड़ा और बढ़ा देती हूँ इसको। 100% पे इसकी आवाज बहुत ही तेज है और एकदम क्लियर आ रही है। जिनको बहुत तेज म्यूजिक सुनना अच्छा लगता है वो इसको बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे हेडफोन्स के साथ, अगर आप सैमसंग गैलेक्सी M20 में म्यूजिक सुनते हैं तो अब हम इसकी साउंड को टेस्ट करेंगे हमारे ब्लूटूथ स्पीकर्स के साथ। तो 50% से शुरू करते हैं। ओके लग रही है, मतलब ओके भी नहीं कहूंगी मैं, एक्चुअली उसको कहूंगी लो लग रही है। तो 75% कर देते हैं सर। पे भी हमारी जो साउंड आ रही है वो ओके है, थोड़ी गुड हुई है लेकिन ऐसे मजेदार नहीं हुई है। अब मैं इसको 100% करती हूँ। बहुत ही तेज लाउड म्यूजिक मिलेगा, बिल्कुल क्लियर म्यूजिक मिलेगा और एक्चुअल में 100% पे हमने किसी पे भी सुना है, सब पे ही हमारी आवाज एकदम क्लियर, एकदम मजेदार आ रही है। तो मतलब कि सैमसंग गैलेक्सी M20 का अगर हम कंप्लीट ऑडियो टेस्ट का रिजल्ट बोले तो वो ये आया है कि 50% पे आवाज 2-3 चीजों में हमें कम मिली है, लेकिन 75% पे अगर आप 2-3 घंटे के लिए म्यूजिक सुनते हैं तो 75% पे अगर आप वॉल्यूम की परसेंटेज को रखेंगे तो आप सब में आराम से म्यूजिक को एंजॉय कर सकते हैं। जो लोग बहुत तेज म्यूजिक सुनते हैं, काफी लाउड सुनते हैं, उनके लिए 100% पे भी ये डिवाइस आपको मजेदार साउंड देगा, एकदम क्लियर साउंड देगा। तो एक्चुअल में हमारा सैमसंग गैलेक्सी M20 हमारे ऑडियो टेस्ट में पास हो गया है। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। मैं जल्द वापस आऊंगी इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।